यह आप देख रहे हैं हम लोग ने चिकेन को अच्छे से धो लिया फिर उसमें जीर्डा डाला और उसके बाद अद्रकलसून को पेेश्ट भी कर दिया है हम लोग ने प्याज को थोड़ा सा फ्राइ किया तेल में सबसे इंपोरन बात निम्बु जाहिए इसमें निम्ब्यू को छोटा-छोटा करें गाड़ दिये और ये है अमारा पुदिना और धनिया थनिया को मिला दिया है कि अ कि अब इसमें निम्ब्यू डालेंगे कि ज्यादा नहीं डालना है कि जाएकि नहीं तो खटा हो जाएगा कि उसी बीच में आपको बिर्यानी चाबल को पानी में भीगो के एक गंता रख दीजिए तो वो उसका साइस थोड़ा बढ़ जाएगा और सबसे में चीज YouTube चिकेन को थोड़ा ओर टेस्टी बनाने के लिए हम उसमें घी डालेंगे कि जलाएगे नहीं डालेंगे बस वन अनद हाप चंबच है उसके बड़ उसमें अम फ्रायड ओनियन डालेंगे जो हमने थोड़ी दर पहले प्रायट किया था उसके बाद हम लोग हल्दी डालेंगे इसमें हल्दी छोटे चमच में सिर्फ तीन चमच उसके बाद हम लोग मिच्ची का बाउडर डालेंगे यह डिपेंड करता है कि आपको कितना तीका चाहिए उससी की साफ साफ डालिए उसके बाद सॉल्ड डालिए कि संभलकर है आपको अपसे डाल ना बढ़ेग이 फिर खाना बनाने के बाद भी आपको समर्ण डालना चीड़ा answers जीरा बॉडर डालेंगे इसमें यादा नहीं बस एक चम्राइब डालेंगे इसमें में अब चिकन बना रहे हैं तो चिकन मसाला यह तो डालेंगे लोग लाइची और डाल चिनी सब मिला देंगे अब अब नेक्स्ट हम इसमें दवी डालेंगे एक का टोरी दवी है अब उसको हम मिक्स कर देंगे अच्छे से पुरा जैसे कि मसाला सब चिकन के अंदल जाए को कम से कम 40 मिनिर्स इसको हमें मैलनेट करने के लिए चोड़ना बढ़ेगा जान रहे हैं यह सारा चीज अच्छे से मिक्स होना चाहिए अब इसमें हम थोड़ा साथ तो चावल हम दीपों के रखे दे अभी वह चावल पाने से निकाल ले रहे हैं पानी लेते हैं अब उसके बाद उसमें नमक डामते हैं और इस पानी को भी आग में बैठा रहे हैं अब इसमें आप तेज पत्ता डालें अब इसमें पानी गरम होने के बाद इसमें चाहल लागें अब उसमें आप चिकन पुकाते हैं चिकन पुकने के बाद उसमें जो चाह अल्रेटी हैं उसमें चाहल को और हैं अब हम इसमें दिले-दिले करनके जो राइस बनाये थे बिल्यानी उसमें दिलाते हैं अब हमारा बिल्यानी बनके रेडी है सब चीज सही रेशे में हमने मिक्स कर दिया है और सबसे में चीज है जब भी आप सब चीज को मिला के आग में रखेंगे तो आपको धीमा रखना पड़ेगा आपको नहीं तो नीचे से जल जाने का बहुत चांसे रहता है प्रोड़ के पर आपको धने बिल्यानी चांसे घीरा जाने तो नामा रखना की रखेंगे भी आपगे भी